आपने कभी सोचा आपको हिचकी क्यों आती है? बहुत सारे साइंटिस्ट इस पर रिसर्च की है लेकिन उन्हें कुछ पता नहीं चला। लेकिन हमारे पास कुछ इन्फॉर्मेशन है, सब्सक्राइब किए बगैर कैसे बताऊंगा। हिकअप एक इनवॉलंटरी रिफ्लेक्स है जो कि डायफ्राम के कंट्रैक्शन से होता है। डायफ्राम एक मसल है जो कि आपके चेस्ट के नीचे पाया जाता है और आपको सांस लेने में मदद देता है। हिचकी लेने से आपका वोकल कॉर्ड बंद होता है और आपको करके एक आवाज आती है। ये रिएक्शन एक नर्व से होता है जिसे फ्रेनिक नर्व कहते हैं। लेकिन ये हमें आज तक नहीं पता चला कि ये नर्व ट्रिगर कैसे होती है। स्पाइसी खाना, स्ट्रेस या ट्रॉमा, कोई पता नहीं। लेकिन शुक्र है कि हिचकियां 1 मिनट से लेकर 1 घंटे तक बंद हो जाती हैं। एक बंदा जिसका नाम क्रिस्टोफर सैंड्स है, उसको 3 साल तक हिचकियां आती नहीं क्योंकि उसकी फ्रेनिक नर्व में एक ट्यूमर था। अगर आप हिचकी आ रही है या नहीं लगे हाथ तो हमारा चैनल सब्सक्राइब जरूर करें।